दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे उस व्यक्ति की जिसने रेडियो के ज़माने में हमारे बचपन को सुनहरा बनाया, जिनकी आवाज़ को सुनते सुनते हम लोग बड़े हुए हैं। उनका नाम है यूनुस खान, जिनकी आवाज़ आज भी बचपन का याद दिला देती है। वो आज भी आकाशवाणी में विविध भारती में अपनी अनोखी आवाज़ से सभी का मनोरंजन करते चले आ रहे हैं। क्या आपने उनको कभी देखा है? लीजिए देखिए उनको। आकाशवाणी केंद्र नया नया खुला था और ये वो दिन थे जब हम बीएससी कर रहे थे, पढ़ाई के दिन थे। और रेडियो पर ये कहा गया कि कैजुअल अनाउंसर्स और कॉम्पेयर्स की ज़रूरत है। उन दिनों में वार्ताएं करने के लिए आकाशवाणी जाना होता था और ये बड़ा मज़ेदार होता था कि कॉलेज में आप पढ़ते हैं और रेडियो पर आपकी आवाज़ आती है और दोस्त लोग कहते हैं यार ये वाला गाना दूसरे नंबर पर और ये वाला गाना पहले नंबर पर बजा देना, तो हम फलां से कह देंगे, वो सुन लेगी। ये वो वाले दिन थे